तो ये है एक 899 रुपीज़ का गेमिंग कीबोर्ड और आज हम टेस्ट करने वाले हैं कि इस कीबोर्ड में इसका साउंड कैसा है इतना चीप होने के साथ, और कंपेयर करेंगे दूसरे कीबोर्ड्स के साथ कि इसका साउंड कैसा है, लाइक एक्सपेंसिव कीबोर्ड्स वर्सेस चीप कीबोर्ड्स। चलो लेट्स सी इसका साउंड कैसा होने वाला है अगर ये कीबोर्ड इतना चीप है और इतना लो कॉस्ट का है। तो लेट्स सी। तो सबसे पहले हम लोग सारी कीज़ का साउंड देखते हैं। स्पेस बार का साउंड कैसा होता है। ये कीबोर्ड लाइक अदर चीप कीबोर्ड से कंपेयर करो तो ये कीबोर्ड उतना ही बेटर साउंड कर रहा है। डिसेंट साउंड है, उतना भी कुछ बेकार साउंड नहीं है, उतना भी कुछ खास साउंड नहीं है, डिसेंट साउंड है एक चीप कीबोर्ड होने के नाते। अगर आप लोग को ऐसा ही कीबोर्ड चाहिए तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जाओ अभी के अभी और कीबोर्ड को बाय कर लो।